यह है इंडियन ट्रक की मालकिन और यह है अमीर पाकिस्तानी लग्जरी ट्रक की मालकिन। पाकिस्तानी ट्रक की मालकिन इंडियन ट्रक को देखकर जोर जोर से हंसने लगती है। तभी इंडियन लड़की पाकिस्तानी महिला को रेस का चैलेंज देती है। दोनों ट्रकों में रेस शुरू होती है। रेस शुरू होते ही दोनों ट्रक बहुत तेजी से दौड़ते हैं। कभी इंडियन ट्रक आगे निकलता है तो कभी पाकिस्तानी ट्रक आगे निकलता है। फिर दोनों ट्रक एक साथ फिनिश लाइन पार कर जाते हैं। अब फैसला वोटिंग से होगा। पाकिस्तानी महिला इंडियन लड़की को चैलेंज देती है कि अगर इस वीडियो पर 10,000 लाइक सब्सक्राइब आएंगे तभी इंडियन ट्रक को विनर माना जाएगा। तो इंडियन वालों दिखा दो अपनी ताकत।